अलैकम स्टूडेंट्स वी में खुश आमदीद आप कैसे देख रहे हैं आ, वीडियो का टाइटल सेमेस्टर फीस स्प्रिंग 2023 ट्वेंटी अभी जो सेमेस्टर चल रहा है इसे स्प्रिंग 2023 सेमेस्टर कहेंगे और जो स्टूडेंट की फ़ीस है वो आ चुकी है अब इसमें कंफ्यूजन है स्टूडेंट को बहुत सारे मुझे मैसेज आए हैं कि क्या हमारी फीस बढ़ गई है तो इस वीडियो में हम इस कन्फ्यूजन को दूर करते हैं क्या फीस बढ़ी है या आपको देखने में प्रॉब्लम हो रही है समझने में आपको पता नहीं चल रहा है कि फीस है कितनी और फीस बड़ी है या नहीं बड़ी ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं आ, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा वी यू खानपुर इसके ऊपर आपको इस तरह की सारी वीडियोस और डिटेल्स मिल जाती हैं अब मैं आपको एक एल दिखाता हूँ अकाउंट बुक हम ओपन करते हैं और सबसे पहले जरा ना मैं आपको लेके चलता हूँ होम पेज के ऊपर होम पेज के ऊपर आप देखेंगे कि जो तो टोटल सब्जेक्ट हैं ये साइन आउट हो गया हम इसको दोबारा से लॉग कर लेते हैं तो टोटल सब्जेक्ट और फिर जितनी आपको फीस बताई जाती है क्या उतनी ही आई है या फीस बढ़ गई है ठीक है तो ये अभी हम सारी की सारी बातें इस वीडियो में देख लेते हैं सबसे पहले ज़रा आप होम पेज के ऊपर देखें ये इस वक्त है पाँचवा सेमेस्टर स्टूडेंट का और इसके जैसे कि आप देख रहे हैं एक दो तीन चार और उसके बाद पाँच और छः छः टोटल सब्जेक्ट हैं और फीस जैसा कि हम बताते हैं कि सेकेंड सेमेस्टर में अगर आप छः सब्जेक्ट रखते हैं सेकेंड में थर्ड में फोर्थ में तो फिर आपकी फ़ीस होती है सोलह हज़ार चार सौ रुपये अब वो किस तरह होती है मैं आपको बताता हूँ कैलकुलेटर हम ज़रा ओपन कर लेते हैं कैलकुलेटर के ऊपर मैं आपको बताता हूँ ये छह सब्जेक्ट हैं हमारे और आपको जैसे कि पता है कि एक सब्जेक्ट की फीस होती है पच्चीस सौ पचास रुपये ज़रब करेंगे हम छः से ये होगी हमारी फ़ीस और इसमें हम ऐड कर लेंगे सेमेस्टर फी सेमेस्टर इनोलमेंट फ़ीस ग्यारह सौ रुपये प्लस करेंगे ग्यारह सौ रुपये और ये बन जाती है सोलह हज़ार चार सौ रुपये कितने सब्जेक्ट की फ़ीस छः सब्जेक्ट की फ़ीस अब हम इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं और ज़रा देखते हैं क्या इस सेलेबस में होम पेज के ऊपर हमारे इतने ही सब्जेक्ट है ये मैंने थोड़ा सा इसको ना मजीद जूम इन कर दिया है तो यहाँ देखें एक दो तीन चार पाँच छः और फीस सोलह हज़ार चार सौ बनी है अब देखते हैं कि हमारा जो अकाउंट बुक है वहाँ पे फ़ीस कितनी है ये हमने अकाउंट बुक ओपन किया और हम इसको ज़रा जूम कर लेते हैं और बिल्कुल मोबाइल की तरह मैंने बना दिया स्क्रीन आपको मोबाइल में भी इसी तरह नजर आती है और स्टूडेंट मोस्टली मोबाइल में देखते हैं बिल्कुल लास्ट में टोटल जो बना होता है अब यहाँ पे फीस नजर आ रही है अठारह हजार चार सौ मैंने कहा कि ये सोलह हजार चार सौ है तो स्टूडेंट ये समझेगा कि ये जो है ना अठारह हजार चार सौ क्या फीसने फीस बढ़ा दी है या ज़्यादा आ गई ऐसा बिल्कुल नहीं है अब इसको दूर करने के लिए क्या करेंगे हम जरा स्टूडेंट नॉर्मल व्यू में ले आते हैं जैसे एल एम एस होता है एक लैपटॉप के ऊपर अब यहाँ पे देखें कि ये तो है सेमेस्टर फीस अभी जो आई है इस सेमेस्टर की फुल लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो स्टूडेंट का एक पुराना कोई वाउचर पड़ा हुआ है जिसकी डेट थी पंद्रह मार्च की दो हजार रुपए का अब यहाँ पे तो टोटल बन जाना है और स्टूडेंट इसको देखता है मोबाइल की तरह ठीक है यहाँ पे इस तरह देख लेते हैं और फिर मैसेज कर देते हैं कि मुझे फीस की समझ नहीं आ रही क्या फीस बढ़ गई है तो आपने क्या करना है कि आप ज़रा उसको अपने बकाया जात भी चेक करें क्या आपकी पिछले सेमेस्टर की कोई फीस तो नहीं पड़ी हुई जैसे मोस्टली क्या होता है कि जो इंडोमेंट फंड का एक हज़ार रुपये होता है वो स्टूडेंट जमा नहीं करवाते क्योंकि उसकी वजह से ना तो एल एम एस ब्लॉक होता है वो लास्ट में जाके कहीं एडजस्ट हो जाता है और पिछले सेमेस्टर से एक पाँच सौ रुपये का वोचर भी आया हुआ है और वो वोचर होता था हमारा सोसाइटी और स्पोर्ट्स फंड का यहाँ पे देखें ये वाला जो पाँच सौ रुपये है ना ये सोसाइटी एंड स्पोर्ट्स फंड है बाद लोगों का ये भी बाकी है और बाद लोगों का जो एक हजार रुपये था इं, इंडोमेंट फंड का वोचर वो फर्स्ट सेमेस्टर में आता है हम देख लेते हैं यहाँ भाई ये वाला वो, वो बहुत सारे स्टूडेंट का वो भी बाकी है तो अब तो यहाँ पे अगर आपके कोई प्रैक्टिकल नहीं है जैसे कंप्यूटर्स में होते हैं या आपका प्रोजेक्ट नहीं है क्योंकि प्रोजेक्ट के क्रेडिट आवर्स भी ज़्यादा हो जाते हैं जैसे कि बी में टीचिंग प्रैक्टिस है उसके छः क्रेडिट आवर हैं इंग्लिश में जो थीसेस है उसका सिक्स क्रेडिट आवर्स हैं एम सी एस बी एस सी एस बी एस आई टी सॉफ्ट इंजीनियरिंग उसके जो प्रैक्टिकल होता है उसके भी सिक्स क्रेडिट आवर्स होते हैं यानी कि वो सब्जेक्ट की फिर डबल फीस होती है अब आ जाएँ अगर आप कर रहे हैं जोलॉजी में तो फिर आपके अगर आपने प्रैक्टिकल सब्जेक्ट रखे हुए हैं जोलॉजी वाले तो फिर जिस सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल होगा उसकी भी फ़ीस लग जाती है अलग से आपको जैसे पता है और उसके बाद अगर, अगर आप कर रहे हैं बी एस सी एस है बी एस आई टी किसी भी कंप्यूटर प्रोग्राम में ऐसे तमाम सब्जेक्ट जिनके साथ लिखा होता है जैसे सी एस थ्री ज़ीरो वन और साथ में लिखा हो जाता है पी, पी. ठीक है इसके साथ पी लिखा होगा ना वो क्या होगा वो भी प्रैक्टिकल होता है और उसका भी क्या होगा उसका भी आपको फीस देनी पड़ती है तो आपने क्या करना है कि अपने एल को तसली से जो अकाउंट बुक है सबसे पहले तो आप चेक कर लेंगे आपके को प्रैक्टिकल हैं यहाँ पे ठीक है जिसके साथ प्रैक्टिकल लगा है या फोर्थ क्रेडिट हावर है या सिक्स क्रेडिट हावर है आप चेक करेंगे कि सबके तीन क्रेडिट हावर हैं फिर आपने उसको जितने सब्जेक्ट है यहाँ पे उसको आपने मल्टीप्लाई कर लेना है सिक्स के साथ पच्चीस सौ पचास के साथ उसमें प्लस कर लेंगे आप ऐड कर लेंगे ग्यारह सौ रुपये से इन्वॉल्वमेंट ये जो मैं आपको एल दिखा रहा हूँ इस तरह है अब अगर आपने सात सब्जेक्ट रखे हैं तो फिर क्या करेंगे आपने यहाँ पे हमने किया था छः के साथ मल्टीप्लाई तो आपने पच्चीस सौ पचास को ज़रूर करेंगे सेवन के साथ और ठीक है सेवन के साथ आपने मल्टीप्लाई करना है और फिर उसके बाद आपने उसको उसमें ऐड कर लेना है ग्यारह सौ और बाकी रह गए प्रैक्टिकल वाले अगर प्रैक्टिकल आप दे रहे हैं तो आपको पता है कि प्रैक्टिकल की फ़ीस है उस वो अलग से ऐड होगी तो टोटल इस तरह बनेगा आपका और आपने फिर जो अकाउंट बुक है ना जस्ट टोटल नीचे की तरफ नहीं जाना अपने बकाया जात भी आपने चेक करने हैं अगर पिछले सेमेस्टर की कोई फीसें आपकी पड़ी हुई हैं तो ज़ाहिर है वो बैलेंस में तो शो होनी है तो इस तरह ये क्लियर हो जाता है कि इसी सेमेस्टर की तो फीस है ये सोलह हजार चार सौ जो रूटीन की होती है और जो दो हजार यहाँ पे शो हो रहा है आप भी अपने चेक करेंगे इसी तरह वो था बकाया आपका पिछले सेमेस्टर का अब ज़ाहिर है वो टोटल में तो शो होगा इस तरह ये फीसें आपने चेक करनी है और अब आ जाए कि जो यूनिवर्सिटी ने की हैं इसकी इंस्टॉलमेंट वो किस तरह डिवाइड की गई हैं हम इसकी करते हैं इंस्टॉलमेंट पाँच कर लेते हैं यहाँ पे जो आपको शो हो रही है ना कि चार जो है ना वो इंस्टॉलमेंट ऐसी हैं जो 2550 की हैं और बाकी जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट 25 मई को देनी है वो है 6200 हज़ार की अब यूँ देख लें कि ये जो 2550 और 2550 टोटल छः इंस्टॉलमेंट जैसे होती हैं तो दो को इसमें इकट्ठा कर दिया गया है दो सब्जेक्ट की फीसें आपकी इसमें हैं और प्लस उसमें ग्यारह सौ रुपये सेमेस्टर इनरोलमेंट हम देख लेते हैं इसको दोबारा से काउंट करके पच्चीसो पचास जरब दो ये होगी दो सब्जेक्ट की फीस और प्लस हो गया ग्यारह सौ रुपये सेमेस्टर इनरोलमेंट फीस ये इस तरह पहला वोचर आपका बना है आपके अगर सब्जेक्ट कम है तो फिर आपका पहला वोचर भी कम बनेगा ये डिपेंड करता है जो फीसेस हैं सारी आपकी वो आपने कितने सब्जेक्ट रखे हुए हैं तो जो आ, मैं बात मैंने पिछली वीडियो में की थी कि आपके अगर पांच सब्जेक्ट हैं तो आपकी फीस चार की यानी है वो ऐसे लोगों के लिए है जिनका अभी इस, इस ही सेमेस्टर में एडमिशन हुआ है पुराने स्टूडेंट्स जो हैं उनके ऊपर वो वो जो बात है वो लागू नहीं होती क्योंकि वो इस तरह की जो फैसिलिटी होती है फर्स्ट सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट की फीस कम होती है वो अपने फर्स्ट सेमेस्टर में वो इस तरह दे चुके होते हैं तो ये तो थी आज की जो हमारा टॉपिक था जो कंफ्यूजन थी स्टूडेंट को कि क्या फीस बढ़ गई है या किस तरह है तो ये तो उम्मीद है कि आपको इस चीज़ समझ आ गई होगी अगर फिर भी कोई मसला है तो फिर अपना एल अच्छी तरह जिस तरह मैंने बताया है, आपको उसका तरह चेक करें और फिर जो है ना मुझे मैसेज करें और फिर जो अगर पूछना हो तो फिर पूछ लीजिएगा इन रिप्लाई भी करेंगे अब हम यहाँ पे इसको कन्वर्ट कर देते हैं इंस्टॉलमेंट में और देखेंगे कि आपकी जो फीस है है ना वो बिल्कुल लास्ट में उतनी ही है। अब अगर ये 25 को जो फर्स्ट वॉचर है बासठ सौ रुपये का ये यह वाला यहाँ पे टोटल होता है बैलेंस ये 2000 हजार बकाया है इसमें जब ये ऐड हुआ तो बयासी हो, हो गया इसमें ऐड करके इस तरह ये टोटल बनता जाता है तो अब अगर ये पे नहीं करेंगे ड्यू डेट को तो ये फिर और बढ़ जाएगी ठीक है क्योंकि उसके ऊपर तो फाइन होता है हर वोचर के ऊपर ड्यू डेट के अंदर वो कि सारी ये आपको पे करना है किस तरह है वो सारी चीज़ें आपको पिछली वीडियो में भी बता चुके हैं चलान प्रिंट करके बैंक में जमा करा दें या इजी पैसा से इस आईडी के जरिए जमा करवा दें वो आपकी मर्जी है ऑनलाइन पे करना है तो यहाँ से क्लिक करके अपने क्रेडिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं तो ये सारी चीज़ें हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं इस वीडियो को यहाँ पर खत्म करते हैं और उम्मीद है कि ये कन्फ्यूजन आपकी सारी दूर हो गई होंगी तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिएगा और बहुत सारी मेहनत करें ताकि अल्लाह ताला आपको कामयाब करें अल्लाह हाफिज़